अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। अपन नई वीडियो की चैप्टर नंबर 2 क्लास 10 मैथ्स एप्लीकेबल और द अगेन हमने थ्योरी ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन तब स्टार्ट को दी वीडियो के बाद जता तखम कि व्हाट इज डिस्क्रिमिनेंट और नेचर ऑफ रूट वगैरह की खबर को ठीक है। नो फॉर एग्जांपल ये कंसिडर amongst a quadratic equation the ax square plus bx plus c is equal to 0. ده quadratic equation है और quadratic formula मुझे पता था quadratic formula कि quadratic formula सदा x is equal to minus b plus minus under the root b square minus 4ac divided by 2a उस पदी quadratic formula की the under root की जितम धनन quantity था the expression any b square minus 4ac in quadratic formula is called discriminant. ठीक देखिए डिस्क्रिमिनेंट होने से तो द की कम अंडर द रूट की दर नहीं यानी बी स्क्वायर माइनस 4ac ठीक था। हाँ उस डिस्क्रिमिनेंट कार चले वो रे डिस्क्रिमिनेंट पे जरिया बांधे मंग मालूम शो चे दी गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन रूट्स तरंगे दी ठीक था। द सल्फोल ना मख्यम मंग तदा पता लगी चे दी रूट्स बसंगे दी मंग सर टोटल 3 केसेस थी। केस वन दारे चे कचरता द डिस्क्रिमिनेंट यानी बी स्क्वायर माइनस 4ac द जीरो राशि नो द रूट्स ये कम क्वाड्रेटिक इक्वेशन रूट्स थी अब सही आर रियल इक्वल एंड रैशनल ठीक है जी। हाँ भला केस 2 कधी बता सो पूछे यदि मैंने कल जो एग्जांपल रूप में क्वेश्चन सॉल्व कम कधी बता सो पूछे इफ b square minus 4ac यानी the discriminant चिकन that greater than 0 राशि the sin greater राशि 0 ना यानी 0 ना घट राशि नो the roots चिकन दी बे then roots are real roots बे really और unequally यानी equal नहीं द्वारा योशान नहीं और पदे की चिकल 0 राशि नो बे द्वारा रूट योशान ठीक है। और केस 3 मंग पमक ते लेक्चर की दा खबर है दी कॉम्प्लेक्स रूट हम रात ले ठीक है। नो कॉम्प्लेक्स पकम केस की चिकल द डिस्क्रिमिनेंट द जीरो न लेस राशि नेगेटिव नंबर राशि नो देन द चिकम रूट्स दी आर इमेजिनरी आर दी तमंग दे सिमुलेशन कॉम्प्लेक्स रूट्स यार कॉम्प्लेक्स कंजुगेट ता टोलो तमंग वेले फॉर एग्जांपल से तस्ते जानने एग्जांपल भी कमा कि यदि रूट मंग संग मालूम हो नेचर मंग सर ऐसे जान ले इक्वेशन लेगा 2x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 5 इज इक्वल टू 0 दी पता गुना माता निस्ता कि दी रूट्स दी सॉल्यूशन इसे दे फॉर्म कज़ा चरता दी डिस्क्रिमिनेंट मालूम कमा डिस्क्रिमिनेंट यानी b स्क्वायर माइनस 4ac दा वजह संग मालूम होमा दा गिवन चिकम इक्वेशन दी इक्वेशन 1 दा तासो कंपेयर कई ती इक्वेशन है ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c इज इक्वल टू 0 सीधी सरे कंपेयर कई नो ए बता सर राशि 2 बी बता सर राशि 3 और सी राशि 5 उस दा पदी की पुट गई डिस्क्रिमिनेंट इज इक्वल टू बी स्क्वायर यानी 3 स्क्वायर माइनस 4 पखपल जे ए पजे 2 दे और सी पजे 5 दे नो 3 3 9 8 और 8 5 40
نو ګوره دا 40 ماینس 40 پلس 9 د دې نه راځي ماینس 31. نو ماینس 31 و 0 نه وړوکی دی. نو اوس دریم کې څه وایي چې د دې روټس به څه کمپلیکس روټس. نو کمپلیکس روټس یعنی د دې په روټس کې به د دې په سولوشن کې به ایوټا راځي. ټیک ده. دغسې که چېرته دا موږ سره ایکول راغلی وی نو موږ به ویلی چې د زیرو ایکول راغلی وی دا ډسکریمنټ. نو موږ به ویلی چې دا د دې سولوشن دی ایکول سولوشن دی او ریل دی. او که دا چېرته ګریټر دین زیرو راغلی وی موږ به ویلی چې دا ریل سولوشن دی او ان ایکول دی.